क्या आप दो जानवरों की आवाज को पहचान सकते हैं? कि 90% लोग जानवरों की आवाज को पहचान ही नहीं पाते। चलिए तो टेस्ट करते हैं। दो जानवरों को ध्यान से देख लो और इस आवाज को ध्यान से सुनो। अब बताओ, यह आवाज किस जानवर का था? यह आवाज था डॉग कि जिसे पहले से ही पता था सिर्फ वही लाइक का बटन दबाएंगे। नंबर 2, अब इस दो जानवर को भी ध्यान से देख लो और अब इस आवाज को आप बताओ। यह आवाज किस जानवर की थी? अगर आपने इस जानवर की आवाज को पहचान लिया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर कमेंट में जानवर का नाम बताएं।